गुड़ काढ़ा नमस्कार। आज आम गुड़े गोटे काढ़ा तैयारी करवा। यही काढ़ा पीले शरीर भितर थी अर्गान गुड़िक मजबूत होता है। यह मझे मझे भी पीवा दरकार। प्रथम 2 कप पानी दबा। ये पानी गरम हो गले डालचीनी खंड पकेबा, तुलसी पत्र, तेजपत्र, तुलसी जट, लेमन ग्रास छोट छोट करी काटिबा, नचेत गोटा सेमती गुड़ेकी पकेबा, पान मधुरी को क्रश करी पकेबा, सुखा अदा, शुंठी, कला जीरा, गोलमरीच गुंड आउ गुड़ पकेबा। चाहिए भी चीनी पकई पारे। जेहेतु आम गुड़ काढ़ा करुचे गुड़ पकेबा। 5 मिनट फुटीगला चापती पकेबा। चापती फुटिला आम छाणी ताकू पीबा। यह शरीर बहुत लाभदायक। यह एक आयुर्वेदिक काढ़ा। रहुची पियंतु आउ पियंतु।